हेलो फ्रेंड्स, कल हमने मॉडर्न डेवलपमेंट ऑफ रेलवेज़ पढ़ा था। आज वैसे ही अपन पढ़ रहे हैं मॉडर्न मेथड्स ऑफ ट्रैक मेंटेनेंस। ठीक है, अभी नए नए तरीके से हम ट्रैक को कैसे मेंटेनेंस कर सकते हैं उसके बारे में अभी हमको पढ़ना है। ठीक है, तो देखते हैं ओल्ड मेथड में जैसे कि अपन पहले ज़माने में ट्रैक का मेंटेनेंस कैसे होता था। वो आप नीचे यहाँ पे देख सकते हैं डायग्राम के थ्रू। सिंपल जो वर्कर रहते थे, वर्कर उस ट्रैक को मेंटेन करते थे। फिश बोल्ट ढीला है तो फिश बोल्ट को टाइट करते थे। अगर स्लीपर के नीचे का ब्लास्ट सही तरीके से कॉम्पैक्ट नहीं है, अगर स्लीपर के नीचे के ब्लास्ट का जो सही तरीके से बैठा नहीं है, स्पेसिंग आ गया है, उस स्पेसिंग को वो ऐसा रॉड मार मार के उसको सही तरीके से स्पेसिंग में लाते थे, कॉम्पैक्ट करते थे। ठीक है, तो ये था आपका ओल्ड मेथड में आप यहाँ पे भी और डायग्राम देख सकते हैं। ठीक है, जितने भी ब्लास्ट हैं, ब्लास्ट सेक्शन को सही पोजीशन पे लाना है, कॉम्पैक्ट करना है। तो ये सब आपके ओल्ड मेथड थे जो पहले ज़माने में अपन यूज़ करते थे। अभी भी इसको यूज़ करते हैं, ऐसा नहीं कि इसको यूज़ करना बंद कर चुके हैं, इसका अभी भी यूज़ होता है। लेकिन अभी कुछ नए नए सिस्टम आ गए हैं, नए नए डिवाइसेस आ चुके हैं, जिसके कारण अपन ट्रैक को बहुत ही अच्छे तरीके से एक बार में अच्छे से मेंटेनेंस कर सकते हैं। ठीक है, तो इसके कुछ मेथड्स हैं। मेथड्स अपन देखते हैं ट्रैक मेंटेनेंस के। आपको दिख रहा होगा, द फॉलोइंग आर द मेन मॉडर्न मेथड्स ऑफ ट्रैक मेंटेनेंस। ठीक है, तो यहाँ पे आपका जो 3 मेथड्स होते हैं, आपके 3 मेथड कौन कौन से यहाँ पढ़ेंगे? मैकेनाइज्ड मेंटेनेंस और मैकेनिकल टैंपिंग, मेजर्ड शोवेल पैकिंग एंड डायरेक्ट ट्रैक मेंटेनेंस। तो यहाँ पे आपके 3 मेथड हैं। आपने अगर एग्रीगेट का टेस्ट किया होगा तो एक क्रशिंग स्ट्रैंड टेस्ट होता था। क्रशिंग स्ट्रैंड टेस्ट में जब हम लोग अपने क्यूब में हम लोग क्या करते थे, एक सर्कुलर पोर्शन रहता था, सर्कुलर पोर्शन वाले एक चैम्बर में हम लोग एग्रीगेट को डालते थे। फिर अपन करते थे टैंपरिंग करते थे। ठीक है, कुछ लेयर डाले फिर टैंपरिंग करते थे, ताकि आपका जो एग्रीगेट है सही तरीके से सही जगह पे अच्छे तरीके से बैठ जाए। किसी भी एग्रीगेट के पास एग्रीगेट के पास कोई से भी वॉइड्स नहीं होना चाहिए, इसलिए अपन क्या करते थे, टैंपिंग करते थे। ठीक है, टैंपरिंग करते थे। तो वही टैंपरिंग हमको करना है यहाँ पे के सारे। आप ऊपर ओल्ड मेथड में देखे थे, उन लोग क्या कर रहे थे, टैंपरिंग ही कर रहे थे एग्रीगेट को सही तरीके से बैठाने के लिए, उसका जो वॉइड्स हैं उनको भरने के लिए, सही तरीके से एग्रीगेट को एक जगह इकट्ठा कॉम्पैक्ट करने के लिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं, टैंपरिंग करते हैं। तो टैंपरिंग वहाँ पे जो टैंपिंग था, टैंपिंग अपन कैसे कर रहे थे, वहाँ पे सिंपल हैंड से रॉड के सहारे, ठीक है, सब्बल के सहारे अपन कर रहे थे। लेकिन यहाँ पे क्या कर रहे हैं अपन, मैकेनिकल टैंपिंग करेंगे। मैकेनिकल टैंपिंग मतलब एक मशीन रहेगा, मशीन में वाइब्रेशन होता रहेगा, उस वाइब्रेशन से क्या होगा, ऐसे 2 हाथ है मेरे, इसी 2 हाथ में क्या है, ऐसा वाइब्रेशन होता रहेगा। वाइब्रेशन होगा तो जो गिट्टियां हैं, जो एग्रीगेट हैं, जो ब्लास्ट सेक्शन है, वो ऑटोमेटिक धीरे धीरे वहाँ पे कॉम्पैक्ट हो जाएंगे। कहाँ पर? स्लीपर के नीचे। स्लीपर के नीचे क्या होता है, वाइब्रेशन होने के कारण जो गिट्टियां हैं, जो ब्लास्ट सेक्शन है, वहाँ पे ब्लास्ट क्या होता है, दूर दूर खिसक जाता है। अब उसके जगह पे वॉइड्स आ जाते हैं। इन्हीं वॉइड्स को सही तरीके से भरने के लिए अपन क्या करते हैं, टैंपिंग करते हैं। तो टैंपिंग से क्या होगा, ये वाइब्रेशन होगा। सेम टू सेम ऐसा ही डिवाइस है, देख रहे हैं मेरा हाथ, ये दोनों हाथ जो यहाँ पे हैंड्स है, हैंड क्या करेंगे, वहाँ पे स्लीपर में ऐसा घुसेंगे अंदर, और घुसने के बाद यहाँ पे ऐसे वाइब्रेशन होंगे, जिससे कि आपका जो एग्रीगेट सही तरीके से कॉम्पैक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो पहला मेथड है मैकेनाइज्ड मेंटेनेंस और मैकेनिकल टैंपिंग है। इसमें हम देखेंगे इसको अपन कैसे यूज़ करते हैं। इस मेथड में पूरा का पूरा एक मशीन है। ठीक है, पूरा क्या है, एक मशीन है। मशीन मतलब पूरे ट्रैक पे एक मशीन आ जा रहा है, उस मशीन से ही पूरा ये टैंपिंग का प्रोसीजर होता है। वो मशीन कैसा दिखता है मैं अभी आपको बताऊंगा अच्छे तरीके से। पहले यहाँ पे पढ़ लेते हैं। इट मेक यूज़ ऑफ ट्रैक मशीन नेमली टैंपर्स फॉर डे टू डे ट्रैक मेंटेनेंस। यहाँ पे अपन क्या यूज़ कर रहे हैं, पूरा ट्रैक का एक मशीन यूज़ कर रहे हैं जिसका नाम है टैंपर्स। ठीक है, इसको अपन डे टू डे मेंटेनेंस के लिए यूज़ करते हैं। दिस मेथड इज रिलेटिवली मोर इफेक्टिव, इकोनॉमिकल एंड एफिशिएंट टू कैटर द नीड्स ऑफ हाई स्पीड एंड हैवियर एक्सल लोड। बहुत ही अच्छा मेंटेनेंस है, आप देखोगे तो आपको भी बहुत अच्छा लगेगा जब करते हैं इस मेंटेनेंस को। बहुत ही अच्छे तरीके से मेंटेनेंस होता है, किसी भी मिस्टेक, कोई भी एरर्स इसमें नहीं आते हैं। ठीक है, तो इसमें आपको जो मैकेनाइज्ड मेंटेनेंस है या मैकेनिकल मेथड है, ये भी 2 प्रकार के होते हैं। कौन कौन से 2 प्रकार यहाँ पे आप देख सकते हैं। पहला जो इसका मेथड्स होता है वो ऑफ ट्रैक टैंपिंग होता है, और दूसरा जो मेथड होता है वो ऑन ट्रैक टैंपिंग होता है। ठीक है, तो ऑफ ट्रैक टैंपिंग, ये नाम से ही समझो, ऑफ ट्रैक मतलब ट्रैक के बाहर। ठीक है, ऑन ट्रैक मतलब ट्रैक में ही, ट्रैक के अंदर। मतलब ऑफ ट्रैक टैंपिंग एक ऐसा मशीन है जो पोर्टेबल है। पोर्टेबल मतलब हम लोग उसको ट्रैक के बाहर भी यूज़ कर सकते हैं और ट्रैक के अंदर भी यूज़ कर सकते हैं। मतलब ये जो ऑफ ट्रैक टैंपिंग मशीन है, इसका कोई मतलब ये हमेशा ट्रैक में नहीं रहता है। ठीक है, ट्रैक के बाहर एक मशीन है, जैसे कि ये एक मशीन हो गया। ठीक है, मशीन को हम लोग पकड़े हुए हैं, ऐसा ट्रैक पे ले गए, वहाँ पे वाइब्रेशन किए, टैंपिंग किए, टैंपिंग करने के बाद हम लोग वापस इसको हटा दिए। तो ऐसा आपका होता है ऑफ ट्रैक टैंपिंग। लेकिन जो ऑन ट्रैक टैंपिंग है, ऑन ट्रैक टैंपिंग क्या होता है, ये ट्रैक पे जैसे ट्रेन खड़ा रहता है ना, वैसा ट्रेन में पूरा इसका जो सिस्टम, जो डिवाइसेस हैं ट्रेन में ही लगे हुए रहते हैं। ठीक है, उसी को अपन क्या बोलते हैं, ऑन ट्रैक टैंपिंग। तो मैं आपको पहले ऑफ ट्रैक टैंपिंग के बारे में बताता हूँ, फिर अपन ऑन ट्रैक पे जाएंगे।
तो आप देख सकते हैं ऑफ ट्रैक टैंपिंग में ऑफ ट्रैक टैंपर्स विच आर पोर्टेबल एंड कैन बी टेकन ऑफ द ट्रैक विथ इन अ शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम आर यूज्ड। ठीक है, हम लोग क्या करते हैं, आपका ऑफ ट्रैक टैंपर्स क्या होता है, पोर्टेबल होता है, मतलब इसको अपन कैसे भी कहीं भी मूवमेंट कर सकते हैं। क्लियर है यहाँ तक का। दे वर्क इन पेयर्स फ्रॉम अपोजिट साइड्स ऑफ द स्लीपर डायगोनली seat to ensure maximum consolidation of the blast. It require no blocking of the traffic। मतलब क्या है सिंपल, अभी मैं आपको डायग्राम दिखाऊंगा तो आपको एक बार में क्लियर हो जाएगा। एक डिवाइस है, उस डिवाइस को पोर्टेबल है मतलब मैं पहले क्या किया, अगर उस रूट पे उस ट्रैक पे अगर आपका कोई सा भी ट्रेन नहीं आ रहा है तो उस मशीन को मैं क्या किया, ट्रैक पे ले जाऊंगा, ट्रैक पे मेंटेनेंस करूंगा, वाइब्रेशन करूंगा, टैंपिंग करूंगा। उसके बाद मैं अगर कोई ट्रेन आ रहा है तो वापस मैंने मशीन को साइड कर दूंगा और ट्रेन को जाने देंगे। इसलिए वहाँ पे किसी भी प्रकार का कोई भी ब्लॉकिंग नहीं होगा। जैसे कि आप देखते हैं रायपुर बिलासपुर या जयपुर जांजगीर के बीच कई बार मेंटेनेंस होता है तो कई सारे ट्रेन बंद हो जाते हैं। तो यहाँ पे अगर हम इस टाइप का मेंटेनेंस यूज़ करेंगे तो हमें ट्रेन को ब्लॉक करने की जरूरत नहीं है, ट्रैक को बंद करने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। ठीक है, तो इसके डीमेरिट्स क्या है, ये तो इसका मेरिट्स टाइप हो गए। डीमेरिट्स क्या है, इसका जो टेम्पर्स है, जो मशीन है उसको बहुत ही मेंटेनेंस लगता है, उसका मेंटेनेंस बहुत ही डिफिकल्ट होता है। ठीक है, तो वही चीज़ यहाँ पर लिखा है, मेंटेनेंस ऑफ टेम्पर्स इज डिफिकल्ट। उसके बाद हाई स्टैंडर्ड ऑफ मेंटेनेंस कैन नॉट बी अचीव्ड, बहुत ही बेहतरीन तरीके से मेंटेनेंस हम उस मशीन का नहीं कर पाते हैं। फिर इंटेंसिव सुपरविजन इज नीडेड, मतलब हमको बहुत ही ध्यान रखना पड़ेगा कि मशीन में कोई खराबी तो नहीं आ रही है, खराबी आ रही है तो क्या आ रही है और उसे अपन कैसे ठीक कर सकते हैं। ये कुछ चीज़ें हैं। उसके बाद ट्रांसपोर्टेशन ऑफ टेम्पर विथ पावर यूनिट इज़ डिफिकल्ट, क्योंकि ये एक मशीन है, मशीन को यूज़ करने के लिए हमको बिजली चाहिए होगा, तो उसके लिए अलग से अपन क्या लेंगे, इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड लाना पड़ेगा, इलेक्ट्रिसिटी कनेक्ट करना पड़ेगा, वो बहुत ही डिफिकल्ट है। ठीक है, आप लोग सीधा वो आपके जो वायर्स लगे हुए रहते हैं उसका यूज़ नहीं कर सकते इसके लिए, इस ऑफ ट्रैक के लिए। ठीक है, ऊपर जो आपका ट्रैक के ऊपर जो वायर लगा होता है, कॉन्टैक्ट वायर और कैटनरी वायर का अपन इसमें सीधा इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। लेकिन जो ऑन ट्रैक मशीन होता है, ऑन ट्रैक मशीन में अपन इसका यूज़ कर सकते हैं, या डीजल इंजन या आपको किसी प्रकार का जनरेटर का यूज़ करना पड़ सकता है। ठीक है, तो ये था इसका डीमेरिट्स। इसके बाद टाइप्स ऑफ ट्रैक टेम्पर्स, इसके भी कुछ टाइप्स हैं, इसको अपन डायग्राम के जरिए समझेंगे। एक होता है सेल्फ कंटेंटेड जो प्रिकशन टाइप होता है, वाइब्रेशन टाइप, और दूसरा होता है ऑफ ट्रैक टेम्पर्स वर्क फ्रॉम अ कॉमन पावर यूनिट। तो यहाँ पे आपको मैं इसका डायग्राम दिखाता हूँ, ये आपको दिख रहा है डायग्राम है, देखो ये ऑफ ट्रैक टेम्पर्स है, वहाँ पे बगल में क्रेन लगा होगा, क्रेन के जरिए अपन इसको ऐसा मूवमेंट करेंगे, पोर्टेबल करेंगे, जिस ट्रैक को मेंटेनेंस करना है उस साइड अपन इसको रखेंगे और वो ऑटोमेटिक मशीन से उसके अंदर वाइब्रेशन होगा, वाइब्रेशन से आपका जो ब्लास्ट है वो आराम से सही तरीके से कॉम्पैक्ट होकर आपका स्लीपर के नीचे सही तरीके से बैठ जाएगा। ठीक है, अभी ये दूर से दिख रहा है, इसका मैं सही व्यू आपको दिखाऊंगा। जैसे ये दिख रहा है, ये मशीन एक्चुअल में ये मशीन वहाँ पे लगा हुआ है। यहाँ पे क्या होता है, स्क्वीजिंग फोर्स यहाँ पे अप्लाई होता है। ठीक है, मतलब बार बार हिल रहे हैं, हिलने के बाद जो नीचे वाला पोर्शन है, जो अलग से जो हैंड गए हुए इसके नीचे आपको दिख रहा होगा, वहाँ पे टैंपिंग फोर्स जनरेट होता है। उस टैंपिंग फोर्स से जो स्लीपर के नीचे का जो ब्लास्ट है, जिसमें वाइट्स रहते हैं, वाइट्स क्या हो जाते हैं, फिल हो जाते हैं दूसरे गिट्टियों से, दूसरे ब्लास्ट से, ब्लास्ट सबके सब एक जगह में कॉम्पैक्ट हो जाते हैं। ठीक है, तो यही था आपका, ये मशीन है, ऊपर मशीन है, इसी का जो ये वाला पार्ट है उसको मैं जूम करके यहाँ पे दिखाया हूँ आप लोग को। ठीक है, इसके बाद ये तो एक मशीन हो गया। ठीक है, जिसको अपन क्रेन के थ्रू इस्तेमाल कर रहे हैं। एक आपका हैंड मशीन भी होता है। ठीक है, जिसका अपन सिंपल आप एक आदमी भी उसे यूज़ कर सकता है, क्रेन की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। वो दिख रहा है आपको, ये आपको इस टाइप का एक मशीन दिख रहा होगा। ठीक है, ये सिंपल एक वर्कर भी इसको यूज़ कर सकता है। क्लियर है यहाँ तक का। देखेंगे इंडिया में कैसा इसका यूज़ हो रहा है। ठीक है, इंडिया में इसका इस तरीके से यूज़ हो रहा है, एक वर्कर पकड़ा हुआ है और स्लीपर के नीचे इसे टैंपिंग कर रहे हैं या वाइब्रेशन कर रहे हैं। ठीक है, इसके बाद ये इंडिया का हो गया। बाहर अपन देख सकते हैं फॉरेन कंट्रीज़ में बहुत ही अच्छे तरीके से ड्रेस वैस पहने हुए हैं और प्लस साउंड एब्जॉर्बर का वो एक हेडफोन टाइप पहने हुए, जिससे कि ये वाइब्रेशन मशीन है, बहुत ही ज़्यादा साउंड आएगा, उस साउंड से हमारा कान डैमेज भी हो सकता है। तो हमारे सेफ्टी हमको यूज़ करना है, जब भी अपन ये वाइब्रेटर मशीन यूज़ करें, टैंपिंग मशीन यूज़ करें, तो हमको हमेशा क्या पहनना है, एक साउंड एब्जॉर्बर हेडफोन पहनने हैं। ठीक है, जिससे साउंड ना आए, कम से कम आए, जिससे हमारे कान की खराबी कम से कम हो। तो ये है, तो इसका डायग्राम अपन इस तरीके से बना सकते हैं। अगर एग्जाम में आता है तो अपन ये डायग्राम बना सकते हैं। तो ये अपन डायग्राम हम लोग बना सकते हैं हमारे एग्जाम में। अगर इसके क्वेश्चन आता है कि मॉडर्न मेथड ऑफ मेंटेनेंस बताइए, तो हम लोग ऑफ ट्रैकिंग में इस डायग्राम को आराम से बना सकते हैं। ठीक है, स्क्वीजिंग ऑफ ब्लास्ट फॉर टैंपिंग जॉब, ये मशीन का एक डायग्राम है नॉर्मली। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट पढ़ते हैं अपन। नेक्स्ट है आपका ऑन ट्रैक टैंपिंग। ऑन ट्रैक टैंपिंग क्या होता है, इसे अपन सही तरीके से देखते हैं। ऑन ट्रैक टैंपिंग मैंने आपको बताया कि पूरा का पूरा एक ट्रेन है, ट्रेन में वो डिवाइसेस लगे हुए हैं। जैसे कि अभी आपका ऑफ ट्रैक था, ऑफ ट्रैक मतलब सिंपल एक मशीन है जो पोर्टेबल था, लेकिन आपका जो ऑन ट्रैक मशीन है वो पोर्टेबल नहीं है, वो पूरा ट्रेन का मतलब जैसे कि व्हील्स होते हैं ना, व्हील्स के ऊपर उसका पूरा सेटअप सही तरीके से पूरा अरेंज रहता है मशीन का। ठीक है, आप डायग्राम देखोगे तो बहुत अच्छे से समझ सकते हो।
ठीक है। तो ऑन ट्रैक टेम्पर्स विच आर self-propelled vehicle are used to tempt the sleeper automatically through various controls provided in the operator's cabin। ये पूरा का पूरा एक व्हीकल ही है ना, पूरा मशीन किस पे सेट, आपका व्हीकल पे पूरा सेटिंग है इसका सही तरीके से। उसके बाद पढ़ते हैं देयर आर सुपेरियर टू ऑफ ट्रैक टेम्पर्स इन रिस्पेक्ट ऑफ कंट्रोल इफिशिएंसी क्वालिटी ऑफ वर्क एंड रिटेंशन ऑफ टैंपिंग। बहुत ही अच्छा मशीन है, बहुत ही अच्छा आपको रिजल्ट देता है ये, ठीक है। उसी के बारे में यहाँ पे लिखा हुआ है। ऑटोमेटिक अलाइनिंग, लिफ्टिंग, क्रॉस एंड लॉन्गिट्यूडनल लेवलिंग एंड पैकिंग आर साइमल्टेनियसली पॉसिबल। इस मशीन में बहुत सारे ऑप्शन हैं, जैसे कि आप इसमें टैंपिंग भी कर सकते हैं, आपके जो अलाइनमेंट है, ट्रैक का अलाइनमेंट है वो सही तरीके से इसमें सेट भी हो जाता है। हम लोग क्या कर सकते हैं, जो पटरी हैं उसको लिफ्ट भी कर सकते हैं। तो ये सब, ये जो सिस्टम है इसमें बहुत सारे इसमें तरीके हैं जिससे अपन इसका यूज़ कर सकते हैं हमारा ट्रैक को मेंटेनेंस करने के लिए, ठीक है। इसके भी कुछ टाइप हैं, आप जैसे कि पढ़ सकते हैं। टाइप में लिखा हुआ है टाइप ऑफ ट्रैक टेम्पर्स, लाइट ऑन ट्रैक टेम्पर्स एंड हैवी ऑन ट्रैक टेम्पर्स। तो लाइट ऑन ट्रैक टेम्पर्स क्या होता है और हैवी ऑन ट्रैक टेम्पर्स क्या होता है वो जानने की उतना ज़रूरत नहीं है, अपने को बस पता होना चाहिए था कि ऑन ट्रैक टैंपिंग क्या होता है, वो हमने जान लिया, ठीक है। एक सिंपल सा व्हीकल्स है, व्हीकल आपका व्हीकल मतलब एक ट्रेन ही है, ट्रेन में आपका पूरा डिवाइस कनेक्टेड है। मैं इसका डायग्राम दिखाता हूँ। ये मेजर्ड शोवल पैकिंग हमारा नेक्स्ट मेथड है, उसे अपन क्लियर करेंगे। पहले ये डायग्राम देख लो, ठीक है। ये इसका मेन डिवाइस है, पूरा एक ट्रेन है। ट्रेन में आपको दिख रहा होगा यहाँ पे जो अभी अपन टैंपिंग वाला पोर्शन देखे हैं, ठीक है। ये पूरा टैंपिंग वाला पोर्शन है, आपको दिख रहा है यहाँ पे। फिर यहाँ पर अलाइनमेंट वाला भी पोर्शन है। तो ये बहुत ही बेहतरीन आपका डिवाइस है, ठीक है। बहुत ही बेहतरीन मेंटेनेंस है, इसे अपन बहुत अच्छे तरीके से यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। ये हमारे जांजगीर के रेलवे स्टेशन में भी खड़ा था, आप देखे होंगे तो आपको दिखा होगा, ठीक है। मैं जैसे कि देखा था मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। देखो ये जांजगीर रेलवे स्टेशन है नैला का। तो नैला में ये ट्रेन हमारा आया था। यहाँ पे भी सेम टू सेम टैंपिंग वाला पोर्शन है। नीचे में यहाँ पे दिख रहा होगा, अंधेरा था, शाम हो गया था तो उतना अच्छे से ये फ़ोटो नहीं आ पाया है। और ट्रेन पहली बार चल रही थी, चलती ट्रेन का मैं फ़ोटो लिया था, दिख रहा है आपको। ये पूरा देखो, ये जो पहला ट्रेन गया है ना, ये जो ट्रेन जो ये डिवाइस है हमारा ट्रैक मेंटेनेंस का, ये अलाइनमेंट के लिए था ओनली, ठीक है। यहाँ पे क्या है, सिर्फ अलाइनमेंट, इस मशीन से सिंपल अलाइनमेंट ही ठीक होगा। इसके बाद जो नेक्स्ट मशीन आया वो टैंपिंग वाला मशीन आ गया, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पे दो हैंड टैप लगे हुए हैं, ये अंदर जाते हैं, वाइब्रेशन करते हैं, टैंपिंग फोर्स जनरेट करते हैं, जिससे हमारा जो ब्लास्ट सेक्शन है सही तरीके से कॉम्पैक्ट हो जाता है, ठीक है। देखो ये नैला स्टेशन ही है ना, आते रहता है तो आप इसको देख सकते हैं। ट्रेन चल रहा था, ठीक। ये हमारे यहाँ आया था, मतलब हमारे छत्तीसगढ़ में भी है, बिलासपुर जोन में भी इसका यूज़ होता है, ठीक है। तो ये था आपका क्या, ऑन ट्रैक मेंटेनेंस। इसके बाद अपन नेक्स्ट ट्रैक मेंटेनेंस पढ़ते हैं, वो है आपका मेजर्ड शोवेल पैकिंग, ठीक है। मेजर्ड शोवेल पैकिंग इतना मैक्सिमम यूज़ नहीं होता है। मैक्सिमम हम लोग किसका यूज़ करते हैं, अभी इंडिया में मैक्सिमम आपका ऑन ट्रैक मेथड भी यूज़ हो रहा है, ऑन ट्रैक टैंपिंग भी यूज़ हो रहा है और ऑफ ट्रैक टैंपिंग भी यूज़ होता है, ठीक है। जैसे कि बहुत खतरनाक, बहुत ही ज़्यादा मेंटेनेंस करना रहेगा तो अपन ऑन ट्रैक मेंटेनेंस का यूज़ कर सकते हैं। पूरा आपका जो ट्रैक है उसको ब्लॉक करके सही तरीके से अपन मेंटेनेंस कर सकते हैं लगातार। उसके लिए अपन ऑन ट्रैक यूज़ करना पड़ेगा, ऑन ट्रैक टैंपिंग। लेकिन अगर हमको हमारे ट्रैक को ब्लॉक नहीं करना है, ट्रेन भी चलनी चाहिए और हमारा मेंटेनेंस भी काम होना चाहिए, उसके लिए अपन ऑफ ट्रैक मेंटेनेंस, ऑफ ट्रैक टैंपिंग का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। आगे देखेंगे मेजर शोवेल पैकिंग क्या होता है। ये बहुत सारे छोटे छोटे डिवाइस हैं, छोटे छोटे इक्विपमेंट्स हैं जिससे हम लोग बहुत सारे मेंटेनेंस कर सकते हैं। जैसे कि पढ़ेंगे इसमें, इन दिस मेथड the track defects like unevenness and voids are actually measured. The track is lifted by means of jacks and measured quantities of small broken stone chipping are placed under the sleepers to bring the track to the प्री डिटरमाइंड लेवल। मतलब मेजर्ड और शोवेल पैकिंग का मतलब ये है, हमको हमारे ट्रैक को सही तरीके से चेक करना है। चेक क्या करना है, अगर वो हमारा ट्रैक अनइवननेस है, अगर वॉइड्स है हमारे ट्रैक पे, वॉइड्स मतलब आपका, जैसे कि अभी हम लोग जो टैंपिंग पढ़े हैं वो अंदर वॉइड्स को फिल करने के लिए ही कर रहे थे अपन, ठीक है। तो हम लोग जो मेजर्ड शोवेल पैकिंग है, हम लोग इसमें वॉइड्स को मेज़र करेंगे। अगर हमारे जो स्लीपर्स हैं, स्लीपर के नीचे अगर वॉइड्स हैं, हम लोग क्या करेंगे, हमारे स्लीपर को ऊपर उठाएंगे और जो वॉइड्स हैं वहाँ अपन सिंपल छोटा छोटा गिट्टी का ब्लास्ट का टुकड़ा अंदर उसको सेट करेंगे सही तरीके। उसी को अपन क्या बोलते हैं, चिपिंग बोलते हैं, ठीक है। ब्रोकन स्टोन चिपिंग, यहीं पे लिखा हुआ है, क्वांटिटीज ऑफ स्मॉल ब्रोकन स्टोन चिपिंग आर प्लेस अंडर द स्लीपर, ठीक है। तो ये था आपका मेजर्ड शोवेल पैकिंग। इसके बहुत सारे डिवाइसेस हैं, मतलब ये अभी यूज़ मैक्सिमम तो नहीं होता है, लेकिन इसका मैं थोड़ा आपको दिखा देता हूँ थ्योरेटिकल पार्ट।
मेजर शॉवेल पैकिंग का कुछ एडवांटेज और डिसएडवांटेज है, मतलब मेरिट डिमेरिट्स है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके मेरिट्स क्या क्या हैं। ये किसका मेरिट्स है आपका, मेजर्ड शॉवेल पैकिंग है ना, ऑन ट्रैक का नहीं है। ये किसका है, मेजर्ड शॉवेल पैकिंग है। तो मेजर शॉवेल पैकिंग का जो मेरिट्स है, नो ट्रैफिक ब्लॉक इज नीड फॉर कैरिंग आउट द मेंटेनेंस जॉब। इसके लिए हमको किसी भी प्रकार का हमको ब्लॉक करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आप लोग तो सुने होंगे यार कि पेपर में पढ़ते हो कि इस एरिया में, इस ट्रैक में, इस रूट में मेंटेनेंस कार्य है, इसलिए नंबर्स ऑफ ट्रेन ब्लॉक्स हैं, ठीक है। जैसे कि बिलासपुर और जांजगीर के बीच कभी कभी मेंटेनेंस होता है तो पूरी जो लोकल ट्रेन है बहुत सारे ब्लॉक्स रहते हैं, ठीक है। तो वो अगर हम ये मेजर शॉवेल पैकिंग का इस्तेमाल करेंगे तो हमें हमारे जो रूट्स हैं उनको ब्लॉक करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। मोर आउटपुट, लेस मटेरियल आर नीडेड, पैकिंग रिटेंटिविटी ऑफ फिश जॉइंट स्लीपर आर मोर एंड लेस रिडिशियस। ये थे इसके एडवांटेज। फिर डिसएडवांटेज क्या है, डीमेरिट्स मतलब सुटेबल फॉर ओनली फ्लैट बॉटम स्लीपर लाइक वुडन एंड कंक्रीट। इसका जो इस्तेमाल है हम लोग ओनली किसके लिए कर सकते हैं, वुडन स्लीपर्स के लिए और कंक्रीट स्लीपर्स के लिए। कास्ट आयरन या स्टील स्लीपर के लिए अपन इसका इस्तेमाल नहीं कर सकते, ठीक है। तो इसके नीचे अपन लिखेंगे, देखेंगे नेक्स्ट पॉइंट, स्पेशल साइज स्टोन चिपिंग मे नॉट बी रेडिली अवेलेबल। मतलब जो हम लोग जो अगर हमारे स्लीपर के नीचे वॉइड्स हैं, उस वॉइड्स को फिल करने के लिए हमें क्या चाहिए रहेगा, आपका स्पेशल साइज़ का स्टोन, मतलब छोटे छोटे स्टोन को अपन चिप बोल देते हैं, ठीक है। तो वो चिप हर जगह तो अवेलेबल नहीं है, तो अपन क्या करेंगे, अगर हमको मेंटेनेंस करना है तो हमको हमारा जो छोटे छोटे स्टोन्स हैं, छोटे छोटे जो ब्लास्ट सेक्शन है, उसे भी साथ साथ ले जाना पड़ेगा, जो कि बहुत डिफिकल्ट हो सकता है, ठीक है। क्योंकि आप देखे होंगे ट्रैक के बगल में भी गिट्टियाँ रखी हो जाती है ट्रेपेजॉइडल शेप में, लेकिन वो जो ब्लास्ट रखा हुआ होता है वो थोड़ा बड़ा बड़ा सेक्शन पर रहता है। हमको चाहिए चिप, ठीक है, चिपिंग टाइप का चाहिए, ठीक है, पतला पतला लेयर जो हमारे वर्ड्स को सही तरीके से फिल कर सकें। तो वो हर जगह अवेलेबल नहीं होगा, तो इसलिए यहाँ पे डीमेरिट्स में आ रहा है। इसके बाद नेक्स्ट पढ़ेंगे, इवन फॉर डेली मेंटेनेंस स्किल्ड लेबर इज नीडेड। हमको क्या चाहिए, इस वर्क के लिए एकदम स्किल लेबर चाहिए। क्यों, क्योंकि हमको सही तरीके से इसका मेजरमेंट करना है, हमें सही तरीके से हमारे जो ट्रैक को उसको लिफ्ट करना है, अपने स्लीपर्स को लिफ्ट करना है और सही तरीके से वहाँ पे फिलिंग करना है। तो हमको एक अच्छा लेबर चाहिए जिससे ये सब चीज़ आता हो। उसके बाद देख सकते हैं, कैन नॉट बी यूज फॉर न्यूली स्क्रीन्ड ट्रैक। एकदम नए नए ट्रैक में इसका इस्तेमाल नहीं करते हैं अपन, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं अपन इसका इक्विपमेंट यूज़ फॉर एमएसपी मतलब मेजर्ड शॉवेल पैकिंग। तो इसका कुछ यहाँ पे इक्विपमेंट्स हैं, जैसे कि डेंसोमीटर, कैनेबोल, फ्लेक्सीमीटर, विजुअल मायर, गेज कम लेवल, लिफ्टिंग शॉवेल, पैकिंग शॉवेल, डोजिंग शॉवेल, मेजरिंग कैन। तो ये बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नेम्स है, आप पढ़ोगे तो आप खुद भूल जाओगे, ठीक है। तो ये सब पढ़ने की लिखने की ज़रूरत नहीं है, आप सिंपल इसको डेफिनेशन लिखेंगे, मेरिट्स डीमेरिट्स लिख के इसका अपन काम चला सकते हैं सही तरीके से, इतना बहुत है, ठीक है। इसका कुछ डायग्राम है, डायग्राम आप देखना चाहते हैं तो, जैसे कि डेंसोमीटर कुछ इस प्रकार से दिखता है, ठीक है। नेट में इसका डायग्राम नहीं है, सही एकदम ओरिजिनल डायग्राम नहीं है, ये बुक का डायग्राम है, 2D डायग्राम है, देख सकते हैं। फ्लेक्सीमीटर एक जैक की तरह काम कर रहा है, ठीक है। तो इसको इतना इफेक्टिवली लेने की ज़रूरत नहीं है। मेन क्या था इसका, थ्योरेटिकल पार्ट और अपना मेरिट्स एंड डीमेरिट्स, ठीक है। तो इसमें अपन इस तरीके से अपन लिख सकते हैं, गेज कम रेल, फिर आपका पैकिंग शॉवेल, डोजिंग शॉवेल और मेजरिंग कैन आपका वॉइस मेजरिंग के लिए होगा, ठीक है। तो अगर ये इसके बारे में आपको डिटेल में पढ़ना है तो नीचे एक टेबल है, कौन कौन से इक्विपमेंट का क्या क्या रोल है, क्या क्या उसके बेसिक फंक्शन है, यहाँ पे सही तरीके से लिखा हुआ है, ठीक है। कैनेबोल, डेंसोमीटर, फ्लेक्सीमीटर, यहाँ पे लाइन से उसका वर्किंग प्रिंसिपल लिखा हुआ है कि कैसे कैसे वो काम करता है। लिफ्टिंग शॉवेल ट्रैक को लिफ्ट करने के लिए, ठीक है। ऐसा नॉर्मल लैंग्वेज में लिखा हुआ है, आप पढ़ोगे तो आपको समझ आ जाएगा, ठीक है। तो ये था आपका मेजर्ड शॉवेल पैकिंग MSP। नेक्स्ट हमारा मेथड है, हमने अभी 2 मेथड पढ़ लिया है, कौन कौन से, पहले हमने पढ़ लिया मैकेनिकल डिवाइस मेथड, फिर दूसरा पढ़ लिया मैकेनिकल मेथड में क्या था आपका ऑन ट्रैक ऑफ ट्रैक, और वैसे ही आपका इसमें क्या है, आपका मेजर शॉवेल पैकिंग में हमने उसका डेफिनेशन पढ़ा और मेरिट्स और डीमेरिट, और इतने सारे टाइप्स हैं, बहुत सारे टाइप्स ऑफ मशीन इसमें अपन यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट मेथड ऑफ मॉडर्न मेथड ऑफ ट्रैक मेंटेनेंस है वो है आपका एप्लीकेशन में पढ़ लेते हैं, डायरेक्ट ट्रैक मेंटेनेंस है, ठीक है। जो नेक्स्ट हमारा मेथड है
मॉडर्न मेथड ऑफ ट्रैक मेंटेनेंस, वो कि आपका डायरेक्ट ट्रैक मेंटेनेंस। तो अपन यहाँ पे पहले पढ़ लेते हैं एप्लीकेशन ऑफ MSP, मतलब मेजर्ड शोवल पैकिंग। एप्लीकेशन क्या किया है यहाँ पे देखेंगे अपन, मेंटेनेंस ऑफ फ्लैट बॉटम वुडन स्लीपर, जो मेरिट्स में था, नहीं जो डीमेरिट्स में था, डीमेरिट्स इसका मेरिट बन गया कि हम लोग क्या कर सकते हैं, आपका जो मेंटेनेंस कर सकते हैं किसको, वुडन स्लीपर और आपका कॉन्क्रीट स्लीपर को यहाँ पे मेंटेनेंस कर सकते हैं, वो उसको उठाएंगे और अंदर के वर्ड्स को फिल करेंगे। पैकिंग ऑफ जॉइंट वुडन स्लीपर इन मेटल स्लीपर ट्रैक, ठीक है, पैकिंग करना है मतलब हम लोग को गिट्टी का जो अपना ब्लास्ट रहता है, थ्रू पैकिंग ऑफ टर्न आउट्स एंड डी हॉगिंग ऑफ द हॉग्ड रेल एंड्स। आपको पता है हॉगिंग डी हॉगिंग क्या होता है, ठीक है, तो भाई अगर हमारा हॉग हो गया है, हमारा रेल अगर हॉग हो गया तो अपन डी हॉग करेंगे, ठीक है, मतलब ये बैंड होता है, हॉगिंग डी हॉगिंग याद होगा, इसके बारे में डिस्कस किए थे, ठीक है, हॉगिंग फिर ये डी हॉगिंग ऐसा टाइप का होता है इस प्रकार से, ठीक है। तो इसके बारे में अगर अपन देख सकते हैं इस तरीके से, अगर आपका मतलब सिंपल तरीका है, ट्रैक अगर बैंड हो गया है तो बैंड को हमको स्ट्रेट करना है, ठीक है, हॉगिंग डी हॉगिंग नहीं होना चाहिए, हमको ट्रैक को हमेशा स्ट्रेट रखना है, अप एंड डाउन नहीं होना चाहिए। उसके बाद जो नेक्स्ट मेंटेनेंस है हमारा डायरेक्ट ट्रैक मेंटेनेंस, इसका शॉर्टकट नेम है DTM, ठीक है। तो DTM क्या होता है, ये मेनली यूज़ होता है, नॉर्मली इसी को यूज़ करते हैं डायरेक्ट ट्रैक मेंटेनेंस। अगर हमारे पास मशीन नहीं है, वो जो अपन पहला पढ़े हैं ऑन ट्रैक टैंपिंग या ऑफ ट्रैक टैंपिंग मशीन नहीं है, तो लोग जो काम करते हैं ना, आप देखे होंगे ट्रैकमैन, ट्रैक में जो काम करते रहते हैं वो ये इसी का यूज़ करते रहते हैं, या आपका मेजर शोवर पैकिंग से अपन उसका यूज़ करते रहते हैं, ठीक है, मेंटेनेंस करते रहते हैं ट्रैक का, नॉर्मली ये मेंटेनेंस होते रहता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, इट इज़ अ मेथड टू मेंटेन द ट्रैक एज डायरेक्टेड बाय डे टू डे रिक्वायरमेंट्स बट नॉट एज अ प्रिस्क्राइब्ड रूटीन। मतलब ये जो डायरेक्ट ट्रैक मेंटेनेंस है ये डे टू डे मेंटेनेंस है, कभी भी किसी भी ट्रैक मैन का वहाँ पे ड्यूटी लगा दिया जाता है कि इस ट्रैक में आप जाइए और वहाँ पे नॉर्मली जो रूटीन चेकअप है, रूटीन चेकअप हमको करना है सही तरीके से, एकदम रूटीन नहीं होता है, डे टू डे, मतलब डेली को डेली हम लोग को चेक करना है सही तरीके से, हमको उसको देखना है कि कौन कौन से ट्रैक में क्या क्या खराबी है, हमको मेनली इसमें क्या करना है, चेक करना है, सही तरीके से आइडेंटिफाई करना है पूरे क्या क्या इसमें दिक्कतें हैं, क्या क्या हम इसमें ठीक कर सकते हैं। अगर बहुत ही ज़्यादा अगर वो ख़राब ट्रैक होगा या कुछ ज़्यादा ही मेंटेनेंस करना होगा तो अपन ऑन ट्रैक मशीन ले आएंगे, ऑन ट्रैक मशीन से वो आपका मेंटेनेंस हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें पढ़ सकते हैं आप, it is method to maintain the track or as described by day to day requirement but not as a prescribed routine. It is also called track maintenance system or TMS. direct track maintenance को हम लोग और क्या बोलते हैं, ट्रैक मेंटेनेंस सिस्टम भी बोलते हैं, ठीक है। इसके बाद इसके 3 स्टेजेस हैं, इट कंसिस्ट ऑफ 3 स्टेजेस। पहला स्टेज है इसका प्रॉपर, इसमें मतलब स्टेजेस हैं, पहले मतलब एक वर्कर अगर डायरेक्ट ट्रैक मेंटेनेंस कर रहे हैं तो उसके 3 स्टेज है, उसको 3 काम करने पड़ेंगे। क्या क्या काम हैं ये आप यहाँ पे देख सकते हैं, प्रॉपर आइडेंटिफिकेशन ऑफ डिफेक्ट्स इन ट्रैक ज्योमेट्री बाय मींस ऑफ मेजरिंग एंड रिकॉर्डिंग डिवाइस। हमको क्या करना है, हमारे ट्रैक का इसका 3 स्टेज है। पहले स्टेज में हम क्या करेंगे, जो भी हमारे ट्रैक में डिफेक्ट्स हैं उसको सही तरीके से हम क्या करेंगे, आइडेंटिफाई करेंगे, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट स्टेज है रेक्टिफिकेशन ऑफ दिस डिफेक्ट्स ओनली एट इंडिकेटेड लोकेशन इन ऑर्डर टू मेंटेन द ट्रैक टू प्री डिटरमाइंड इन स्टैंडर्ड्स। मतलब हमको वो डिफेक्ट को सही तरीके से रेक्टिफाइड करना है कि हम इसको किस तरीके से मेंटेन कर सकते हैं, किस तरीके से उसे ठीक कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट हमारा है चेकिंग द क्वालिटी ऑफ वर्क एंड आउटपुट बाय सुपरवाइजर इन चार्ज ऑफ मेंटेनेंस। सही तरीके से हमारा जो क्वालिटी ऑफ वर्क वहाँ पे हो रहा है कि नहीं, उस चीज़ को अपन यहाँ पे चेक कर सकते हैं। आगे देखेंगे, तो कुछ ऑब्जेक्टिव्स हैं हमारे डायरेक्ट टेस्ट मैनेजमेंट के में, ठीक है, देख सकते हैं अपन डायरेक्ट ट्रैक मेंटेनेंस में कुछ ऑब्जेक्टिव्स हैं। तो कुछ ऑब्जेक्टिव्स में पहला जो ऑब्जेक्टिव है हमारा, टू मेंटेन द ट्रैक टू हाई स्टैंडर्ड ऑफ मेंटेनेंस एज पर द प्रिस्क्राइब टॉलरेंस। मतलब इसका ऑब्जेक्टिव मतलब उद्देश्य समझते हैं, उद्देश्य है इसका, ठीक है। डायरेक्ट ट्रैक मेंटेनेंस का क्या उद्देश्य है कि हमको सही तरीके से हमारे ट्रैक को बहुत अच्छे तरीके से मेंटेनेंस करना है। उसके बाद टू अचीव इकोनॉमी इन मेंटेनेंस बाय अवॉइडिंग द अननेसेसरी वर्क इन्वॉल्विंग मैन एंड मटेरियल। क्योंकि देखो डायरेक्ट ट्रैक मेंटेनेंस हम लोग क्या कर रहे हैं, सही तरीके से हम आइडेंटिफाई कर रहे हैं ट्रैक में क्या दिक्कतें हैं, क्या दिक्कतें नहीं हैं, उस दिक्कत के लिए हम किस प्रकार का मेंटेनेंस कर सकते हैं। तो इसीलिए अनवांटेड जो वर्क होते थे बिना मतलब का, अपन उसमें फिटिंग कर रहे हैं सही तरीके से, अगर हमारा जो फास्टनिंग है वो टाइट है तो उसको और टाइट कर रहे हैं, तो ये जो अनवांटेड वर्क होता था वो नहीं करके अपन क्या करेंगे, सही तरीके से अपन हमारे डिफेक्ट को आइडेंटिफाई करेंगे, फिर आइडेंटिफाई करने के बाद हम उस चीज़ को मेंटेनेंस करेंगे, ठीक है। जैसे कि हमारा 3 स्टेजेस ऑफ डायरेक्ट ट्रैक मेजरमेंट था, तो वैसे अपन क्या कर रहे हैं यहाँ पे, आपका प्रोसीजर फॉर DTM है। तो DTM में जो आपका जो पहला प्रोसीजर है वो क्या है,
अब अभी जो बताया अपन, जो थ्योरेटिकल पार्ट में ऊपर लिखा हुआ था कि आइडेंटिफिकेशन ऑफ डिफेक्ट, हमको क्या करना है सबसे पहले 3 स्टेज में, पहला स्टेज क्या था, आइडेंटिफिकेशन ऑफ डिफेक्ट। अपन ऐसा भी इसको चीज़ को लिख सकते हैं। तो यहाँ पे लिखा हुआ है आइडेंटिफिकेशन ऑफ डिफेक्ट, रिकॉर्ड ऑफ ऑब्जर्वेशन एंड रेक्टिफिकेशन ऑफ डिफेक्ट्स, फोर्थ है रिकॉर्ड ऑफ मेंटेनेंस वर्क एंड क्वालिटी ऑफ कंट्रोल। जो आपका स्टेजेस में लिखे थे ना, स्टेजेस को ही यहाँ पे थोड़ा और रेक्टिफाई करके सही तरीके से लिख दिया, ठीक है। तो ये था आपका मॉडर्न मेथड ऑफ ट्रैक मेंटेनेंस। बहुत ही अच्छा टॉपिक है और बहुत ही अभी यूज़फुल, ये बहुत ही ज़्यादा यूज़ हो रहा है हमारे इंडियन रेलवेज़ में, ठीक है। आप देख सकते हैं कभी भी हमारे जांजगीर वाले एरिया पे ये वाला जो मशीन है, ऑन ट्रैक मशीन है, वो यूज़ होते रहता है। तो कभी भी देखेंगे तो बिल्कुल फ़ोटो सेंड कीजिएगा ग्रुप में, ताकि सभी को अच्छे से और समझ आ जाए, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही करते हैं। थैंक यू।